व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ साजिदा मुजीब अंसारी। आज आपके लिए एक रेमेडी ला रही हूँ। यह कोल्ड और कफ़ को ख़त्म करने के लिए होममेड रेमेडी। तो हम इस रेमेडी से कफ़ को और कोल्ड को ख़त्म कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक देगची ले ली है, उसमें डाल रही हूँ 1 गिलास पानी और इस पानी को मैं यहाँ पे रख रही हूँ और इसमें डाल रही हूँ ये ग्रीन ऑरेंज के छिलके। अगर आपके पास ग्रीन ऑरेंज है, क्योंकि आजकल आए हैं ग्रीन ऑरेंजेस, तो इसके छिलके जो हैं ये 1 गिलास पानी में डाल दें। एक ग्रीन ऑरेंज ले लें और उसके 4 अदद ये छिलके निकाल के ये आप इसमें डाल दें। और अब इसको करेंगे हम बॉयल, क्योंकि ये जो ग्रीन ऑरेंजेस होती हैं इसमें जो है यहाँ पर हमें मिलता है विटामिन सी। तो हम इसको जैसे जैसे बॉईल करेंगे तो इसके छिलके में से विटामिन सी निकलेगा और ये हमारे कफ़ और कोल्ड के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। तो ये एक कहवा बना रही हूँ, इसको अच्छे से गर्म करेंगे। आप थोड़ी सी चीनी डाल दें या फिर इसमें थोड़ी सी आप जो है शहद डाल दें। मेरे पास शहद इस वक्त नहीं है तो मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी। हल्की सी चीनी डाल दें और फिर इसको अच्छे से बॉईल करें। 10 मिनट के लिए अच्छे से बॉईल करके मैं इसको यहाँ पे रखूँगी। चलिए जी, अच्छी सी बॉइलिंग हो रही है। ये जो आजकल सर्दियों का मौसम है, इसके लिए ये कहवा जो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। चूल्हा बंद किया है मैंने और इसको मैं यहाँ पे डिश आउट करूँगी। तो चलिए जी, इसको मैंने 1 गिलास में से आधा गिलास हो चुका है, इतना इसको पकाना था। और ये इन सर्दियों में आप कफ़ और कोल्ड के लिए ये रेमेडी बनाइए और इसको एंजॉय करें। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी रेमेडी है, घर से बनी हुई है। मेरी अगर वीडियोज़ आपको पसंद आए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें जी। अल्लाह हाफ़िज़।